अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की मेरी वीडियो का जो टॉपिक है वो है प्लग कैप। जो मोटरसाइकिल में प्लग के ऊपर कैप लगते हैं, इसके बारे में वीडियो बनाने लगा हूँ। आज है अभी 4 सितंबर 2021। कल रात 9 बजे जब मैं गुलशन हदीद से बाइक पे आ रहा था शाह फैसल कॉलोनी, तो बहुत ज़्यादा बारिश हुई थी। आप सबको पता ही होगा कि कराची में कल ज़्यादा बारिश हुई थी 3 तारीख और 2021 3 सितंबर। तो रास्ते में मैं देखता रहा कि काफ़ी लोगों की मोटरसाइकिलें बंद हुई थी और वो बेचारे परेशान होकर जा रहे थे। तो मैं थोड़ा बहुत रुकता रहा, जिनको मैं बता सका तो उनको मैं बताता रहा कि प्लग कैप जो है उसको सुखा ले। अब मेरे साथ ख़ुद भी ये हुआ कि 2 दफ़ा मेरी मोटरसाइकिल रास्ते में बंद हो गई। एक दफ़ा जो है ना शाह लतीफ़ के आसपास और मेरी मोटरसाइकिल बंद हो गई, तो वहाँ पर मैं जो है ना करीबी जो पेट्रोल पंप था वहाँ पे गया। वहाँ पे मैंने जो है शेड के नीचे बाइक खड़ी की और मोटरसाइकिल का सिंपली मैंने ये कैप जो है ये खोला, क्योंकि मुझे इस चीज़ का पता था कि इसी वजह से मोटरसाइकिल जो है ना बंद होती है पर स्टार्ट नहीं होती। तो मैंने इसका कैप खोल दिया उस वक़्त, और इसकी दोनों साइडें यहाँ पर और यहाँ पर कोई भी कपड़े या रुमाल इस तरह लेके ना वो इसके अंदर आप इसमें लगा लेंगे यहाँ पे, और इस तरफ से घुमा के इस तरह डाल के इसमें घुमाते रहें ताकि अंदर से बिल्कुल सूख जाए। कुछ मैंने उसमें फूंके भी मारी, तो जब मुझे अंदाज़ा हो कि सूख गई है तो उसके बाद इसको मैंने मोटरसाइकिल में लगाया। और जैसे मैंने मोटरसाइकिल स्टार्ट हो गई, और वहाँ पे जो भी एक बंदा खड़ा था वो भी इसी वजह से परेशान था। उसको मैंने ये बताया कि यार आपके सामने मैंने इस तरह इसको जो है ना सुखाए तो स्टार्ट कर लिए, तो अभी देखिए मेरी मोटरसाइकिल स्टार्ट हो गई, मैं भी जा रहा हूँ। और मेरे पास वो जो रुमाल था वो अच्छी बात है कि उसने दे दिया था पंप वालों ने, तो मेरा तो काम हो गया। तो फिर मैंने दे दिया उस पंप वाले को। उसके बाद जब फिर मैं आ रहा था तो एयरपोर्ट के बाद ये इस एरिया में बहुत ज़्यादा पानी था मलिर 15 के बाद से। रोड जो है ना काफ़ी शाह फैसल उस पानी में जो है ना काफ़ी डूबा हुआ था। वहाँ पर फिर मेरी मोटरसाइकिल बंद हुई एयरपोर्ट के बाद मलिर हाट पे। मलिर हाट से कुछ पहले बंद हो गई, तो फिर मैं कुछ देर वहाँ से पैदल गया। आगे जो पेट्रोल पंप था वहाँ पर आके मैंने मोटरसाइकिल खड़ी की, और फिर दोबारा से मैंने ये प्लग खोला और प्लग कैप इसको दोबारा खोल के इसको फिर मैंने सुखाया इस तरफ से और उस तरफ से सुखा के। जब मतलब सुखाया तो एक दफ़ा स्टार्ट नहीं, क्योंकि इसमें फिर पानी मौजूद था यहाँ पे इस तरफ से। फिर उसको मैंने मज़ीद सुखाया, उसको कुछ फूंके वगैरह लगाई और दोनों तरफ से इसको सही मतलब जो है ना रुमाल कपड़ा उसमें से लगा लिया। जब उसको सही सुखा लिया उसके बाद फिर मैंने स्टार्ट किया और मेरी मोटरसाइकिल फिर स्टार्ट हो गई। उसके बाद भी काफ़ी पानी था, लेकिन चलो शुक्र है फिर मैं आराम से नहीं, बल्कि मैं तो तेज़ आता रहा। क्योंकि ये भी आपको मैं बताता चलूँ कि जब भी जो है ना बारिश शुरू होती है तो उस वक़्त जो सड़क होती है, रोड होती है, उसके ऊपर वो बन जाती है, फिसलन बन जाती है, जिसकी वजह से आप मोटरसाइकिल स्लिप होने का ख़तरा होता है। जब मज़ीद हो जाए, मतलब वो रोड कुछ साफ़ ही हो जाती है, उसकी चिपकन जो होती है वो ख़त्म हो जाती है, वो पानी उसको साफ़ कर धो देता है। उसके बाद आप यानी ये तेज़ चला सकते हैं मोटरसाइकिल, क्योंकि मेरी भी यही आदत है। और वैसे भी जो बंदा तेज़ चलाने की आदी वो तो फिर उससे स्लो नहीं चलती है। तो फिर मैं यानी फुल स्पीड ही आता रहा, बस रास्ते में देखता रहा कि किसी के ऊपर ज़्यादा पानी ना जाए। और खैर बाकी गाड़ी हुई तो मेरे ऊपर पानी फेंकती रही, इस तरह मैं भी जाता रहा। तो मैं बेसिकली जो आपको इन्फॉर्मेशन देने वाला था इसी के हवाले से था कि जब भी आपकी मोटरसाइकिल बंद होती है और स्टार्ट नहीं होती, उसका मेन रीज़न यही होता है प्लग कैप। इसके अंदर यहाँ पर पानी होते हैं और यहाँ पर आप इन दोनों जगह को सुखा के उसके बाद जा सकते हो। और इसी तरह आप जब मोटरसाइकिल की सर्विस करते हैं, आप सर्विस सेंटर जाते हैं, उसको वॉश करते हैं, तो आप सिंपली ये कैप उसकी खोल के अपने पास रख लें। जब वो सब कुछ करके बाइक की सर्विस हो जाए, फिर उस वक़्त आप इस कैप को लगा लें और उसके बाद आपकी बाइक इजीली स्टार्ट हो जाएगी। क्योंकि जिस वक़्त ये कैप लगी होती है और आप मोटरसाइकिल की सर्विस करवाते हैं, तो उसके बाद जो है आपकी बाइक स्टार्ट होने में मसला करती है। तो अगर आपको जो है ना ये चीज़ समझ में आ गई है, और तो आप इस चीज़ को और अपने दोस्तों को समझाने के लिए भी आप इस वीडियो को आगे भी शेयर कीजिए। हाँ ठीक है, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।